आपकी बहुत सारी बीमारियों का इलाज आपके रसोई घर में छिपा है, जिसमें मैं आज आपको खांसी के लिए घरेलू नुस्खे बताने जा रही हूँ। जिसमें पहला आता है शहद, दूसरा हल्दी, तीसरा अदरक और चौथा पुदीना, जो आपको बहुत ही आसानी से अपने रसोई घर या अपने घर के आसपास मिल जाएगा। इसमें पहला है शहद। शहद में एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं जो खांसी को ठीक करने में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। दूसरा है अदरक। अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो खांसी को कम करने में बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। और तीसरा आता है हल्दी। हल्दी में येलो कलर की पिगमेंट होते हैं जिसमें एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, जिसका आप गोल्ड मिल्क यानी हल्दी वाला दूध बना के कफ में यूज कर सकते हो। और फोर्थ है पुदीना, जो आपके सोर थ्रोट में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। यह सोर थ्रोट में आपके थ्रोट को हील करने में काफ़ी मदद करता है। और एक फिफ्थ है स्टीम। आप स्टीम का इस्तेमाल नॉर्मली कोल्ड में भी कर सकते हो। स्टीम कोल्ड और कफ दोनों में काफ़ी हेल्पफुल होती है।